मीठा बोलने वाला हर इंसान तुम्हारा दोस्त नहीं होता है। कुछ लोग तुम्हारे सामने तो भले बनते हैं, लेकिन पीठ पीछे वही लोग आपके खिलाफ साजिश रचते हैं। यह है लॉ नंबर 3, लॉ ऑफ रोल प्लेइंग। कुछ लोग सांप की तरह होते हैं। ऐसे लोग आपसे मुस्कुराकर मीठी मीठी बातें करके सिर्फ आपके मन की लेते हैं और ये जान लेते हैं कि तुम क्या सोचते हो और क्या करने वाले हो। इसीलिए अगर आपको पावरफुल बनना है तो दूसरों के इरादों को पढ़ने के साथ साथ खुद के इरादों को छुपाना सीखो।